आज हमारे पास एक स्पिन मोटर है जो कि सुखाने वाली वॉशिंग मशीन में लगी होती है। तो आज हम इसको ठीक करना सीखेंगे। तो पहले आप लोगों को खोल लेनी है और खोलने के बाद मैं तीनों तार चेक करने दिखाता हूँ मैं आपको। इसका कवर वगैरह निकाल के स्टेटर बाहर निकाल लेना है। और ये देखो अभी हमने नीला इसका कॉमन है, लाल वाले पे लगा रहे तो नहीं बोल रहा, काले वाले पे लगा रहे हैं तो देखो नंबर आ रहे हैं। दोबारा लाल वाले पे दिखाते हैं। अभी देखो आप नीले वाला कॉमन है, 1 मीटर की तार डायरेक्ट नीले पे है और दूसरे वाले पे काले वाले पे लगाते हैं लाल वाली, इस पर नंबर आ रही है, लाल वाले पर नंबर नहीं आ रहे हैं। तो मोटर वगैरह खोल के आप स्टेटर बाहर निकाल लेना है और फिर इसकी चलो वायरिंग चेक करते हैं। अभी ये लाल वाली नहीं बोल रही है तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम ये स्टेटर देखेंगे। इसका जो लाल वाला तार है, इसका जो बाहर स्लिप में से एक लाल सा तार निकल रहा होगा जो एल्युमिनियम का तार है, इसको देखना है ये कहाँ पे आ रहा है। देखो ये आ रहा है लाल तार और इससे जो जॉइंट हो रहा है तार, वो तार देखना है कहाँ पे आ रहा है। वो तार जो देख पा रहे हो आप, वो तार यहाँ पे आ रहा है, ये देखो ये आ रहा है। ठीक है, हल्का सा यहाँ पे स्क्रैच करके देख लेंगे, हल्का सा घिस के देख लेंगे यहाँ पे कनेक्शन बोल रहा है नहीं बोल रहा है। अगर यहाँ पे कनेक्शन बोल रहा है तो तार छील के दोबारा लगा देना है लाल वाला। यहाँ पे हल्का छील के साफ करके चेक करेंगे लाल वाली प्रोब। अगर नंबर आ गया तो ठीक है, अगर नहीं आई तो फिर आगे देखते हैं। हमने वहाँ पे देखा तो नहीं आई नंबर, और यहाँ पे देखो हमें तार देख गया टूटा हुआ है। तो अभी हम इसको छील के दोबारा से सही करके जोड़ के देखेंगे नंबर आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं। अगर नंबर आ गए तो हम इसको एल्युमिनियम की सोल्डरिंग कर देंगे यहाँ की आई। अभी आप देख पा रहे हो, अभी जो है हमने इसको अभी सोल्डरिंग नहीं किया है, अभी हमने इसको सिर्फ छीलेंगे, छील के फिर हम इसको जोड़ेंगे। अभी हम छील रहे हैं ब्लेड से, आराम से छीलना होता है, ब्लेड बहुत पहनना होता है। ये दूसरा भी तार छील लेंगे सब, इसको बड़े तरह से जॉइंट कर देंगे यहाँ पे। ये हो गए जॉइंट। अब पहले इसका नंबर देखेंगे, नंबर आ रहे हैं नहीं आ रहे। पहले लाल वाले तार पर नंबर नहीं आ रहे, ये नीला कॉमन इसमें जुड़ा ही हुआ है। अब देखिए काले वाले में देखते हैं, पहले इसमें तो नंबर था ही। अब लाल वाले में देखते हैं, लाल वाले में नंबर आ गए। तो यानी कि हमारा जो है लाल वाले का कनेक्शन भी सही हो गया है। अब इस पर जो सोल्डरिंग कर देते हैं। ये देखो ये एल्युमिनियम का पेस्ट लिखा हुआ है, पर ये एल्युमिनियम का पेस्ट नहीं है। ऐसा कभी आप ख़रीद के लाओ तो ये पैसे वेस्ट होने, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। अब हम इसका सोल्डरिंग कर देते हैं। दूसरा पेस्ट होता है हमारे पास, वो हम आगे आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो हमने इसको सोल्डरिंग करा के अब हम इसको फिटिंग कर दिया है। ठीक है, और अभी ये बिल्कुल चालू हो चुकी है। चाहे आप इसको लगा चेक कर लीजिए। मेरे यहाँ पे लाइट नहीं है, अभी लाइट का प्रॉब्लम हो रही है बारिश की वजह से, तो अभी हम इसको चला के चेक नहीं करा सकते। वैसे आप चेक कर लीजिएगा, 100 के 100% ओके हो गई है। मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये वो वीडियो है जो कि नहीं बोल रही थी, फिर हमने कैसे रिपेयर किया कैसे नहीं किया, ये अब आप देख लीजिए। ये देखो ये आ गया इसमें भी नंबर, और इसमें भी देखो नंबर आ गया है, देख पा रहे हो। देखो, अगर चैनल पर नया आया है सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका। शेयर लाइक कर दीजिए।